अरे छोटी सुनो ना, जो मिस्टर DIY से पेन होल्डर लाए थे वो कहाँ है, देखा है? इसी बैग में है दीदी। इसमें है? हाँ, अच्छे से देखो ना। मिल तो गया। बट करोगी क्या इसका? छोटी क्या क्या करूंगी, क्या होता है? ये पूरा क्राफ्टेबल फैला हुआ है, इसको ऑर्गेनाइज करूंगी। ये कोजा वाली पेंसिल जिसमें इरेजर भी है। द मंडाला मेकिंग किट, ये भी मंडाला मेकिंग टूल है। एंड 2 न्यू सिजर्स। कोजा वाला हाइलाइटर,